हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल जायका विद सिस्टर्स। तो आज सुबह जब मैं उठी तो आसपास इतना कोहरा, इतनी ठंड थी, आसपास सब जगह धुंध धुंध हो रही है। और अभी तो मैं 10 बजे ऊपर आई हूँ, लेकिन जब सुबह उठी थी तो और भी ज़्यादा ठंड थी। इस साल ठंड बहुत ज़्यादा है और कंटिन्यूस 10 दिन हो गए हैं 9 to 10 डिग्री सेल्सियस ऐसे ही टेम्परेचर चल रहा है और धूप बिल्कुल नहीं निकली है अभी तक। तो में घर बैठे क्या किया जाए, क्या इंटरेस्टिंग किया जाए, तो मेमा ने मुझे आइडिया दिया। मतलब वो बच्चे इतने स्मार्ट हो गए हैं यूट्यूब देख के। वो कह रही थी मम्मा कैंप फायर करते हैं और उसका व्लॉग बनाते हैं। तो आज का व्लॉग हमारा उसी के बारे में है। उसकी तैयारी देखते हैं और क्या क्या चीज़ें हमने उसमें करी है उसकी तैयारी करने के लिए और क्या क्या खाने मैंने बनाए हैं, देखते हैं। चलिए फाइनली थोड़ी सी धूप निकल आई है, थोड़े दिन बाद मजा आ रहा है। फ्रेंड्स, हम ऊपर टेरेस पे बॉल लेके आए हैं खेलने के लिए और शाम को होएगी कैंप फायर। ये फाइनली 10 दिन के बाद थोड़ी सी धूप नज़र आई है, तो बच्चे ऊपर आए हैं टेरेस पर खेलने के लिए और शाम की प्रिपरेशन भी साथ साथ चल रही है। ये मेमा तो बहुत एक्साइटेड है शाम के लिए। तो देखते हैं क्या क्या तैयारी कर रहे हैं हम। तो कैंप फायर के लिए हमने कुछ लकड़ियाँ कलेक्ट करी है, तो इसको जलाएंगे कैसे? टीन में रख के जलाएंगे। टीन में रख के जलाएंगे। ये मेरा कजिन आया हुआ है और जमीन पर निशान ना पड़े। ज़मीन पर निशान ना पड़े। तो कुछ लकड़ियाँ हम कलेक्ट कर रहे हैं यहाँ से और इसको जलाएंगे शाम को। जल भी जाएंगी या नहीं? जल जाएंगी। ठीक है। तो इसी के साथ साथ मैं प्रिपेयर कर रही हूँ शाम के खाने के लिए कुछ। तो मैंने प्रिपेयर किया है पास्ता। ये पास्ता मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है और ये 500 ग्राम्स पास्ता है। इसमें नमक डाल के मैंने इसको बॉईल करने के लिए रख दिया है। और ये मैंने ली है 2 प्याज, 2 टमाटर, 1 शिमला मिर्च और कुछ हरी मिर्ची मैंने यहाँ पे कट कर ली है। और साथ ही साथ मैंने ली है स्प्रिंग ऑनियन। इसके कुछ लीव्स मैंने कट कर दिए हैं, ये ऊपर से स्प्रिंकल कर दूँगी। और साथ ही लिए हैं मैंने 2 मैजिक मसाला, इनको मैं ऐड करूँगी। तो ये देखिए पास्ता बॉईल हो चुका है। अब इसको मैं स्ट्रेन आउट कर लूँगी। और मैंने साथ ही इसका मसाला प्रिपेयर किया है। इसमें मैंने प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची जो सब कट किया था वो सब मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और नमक और टोमेटो सॉस और थोड़ा सा मैंने चाट मसाला ऐड किया है। ये देखिए जो पास्ता बॉईल हो चुका था वो मैं मसाले में ऐड कर रही हूँ। और साथ ही साथ मैं इसमें ऐड करूँगी स्प्रिंग ऑनियन और मैजिक मसाला। ऊपर से मैं एक पैकेट इसमें ऐड करूँगी। एक पैकेट मैं जब मसाला भून रही थी उसी में मैंने ऐड कर लिया था। और सारी चीज़ें मिला के फ्लेम ऑफ कर दूँगी। अब ठंड का मौसम था तो मैंने इसमें मूंगफली भी मंगाई थी। चाय मैं चढ़ा चुकी हूँ और साथ ही साथ मैंने मंगाए थे मार्केट से कुछ समोसे। तो इसको मैंने माइक्रोवेव किया है अभी और अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ। सारी चीज़ें प्रिपेयर करके रख रही हूँ और जब सब बैठेंगे तो फिर हम ये सारी चीज़ें खाएंगे एक साथ। पास्ता ही प्रिपेयर कर लिया है मैंने। सारी चीज़ें रेडी हो चुकी हैं तो साथ में बैठ के अब खाएंगे हम सब। और उससे पहले चल लेते हैं अपनी सेक्शन की तरफ, ज्ञान की बात। तो आज जो मैं रेसिपी बताने वाली हूँ उसका नाम है हल्दी मसाला मिल्क। ये एक इम्यूनिटी बूस्टर है और जॉइंट्स पेन में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। किसी को हार्ट डिजीज़ हो उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। ख़ास तौर से अब ठंड का टाइम चल रहा है तो नज़ला खांसी के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है ये अपने आप में एक बहुत ही बेनिफिट से भरपूर चीज़ है। तो हर चीज़ के लिए वो बहुत फ़ायदेमंद है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए मैं अब आपको बताती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स और इसका प्रोसीजर क्या है बनाने के लिए। तो सबसे पहले इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो हैं दालचीनी, इलायची, काली मिर्चें, काजू, बादाम और हल्दी, पिस्ता, केसर और मखाने। ये सारी चीज़ें इसमें डलती हैं। और प्रोसीजर देख लेते हैं। सबसे पहले हमें दूध को अच्छे से पका लेना है और जब वो कड़ने लगे, उसकी क्वांटिटी कम होने लगे, तो उसमें हम ये सारी चीज़ें ऐड कर देंगे सिवाय मखाने के।
और उसको 10 मिनट तक हम पकाएंगे। उसके बाद आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर, गुड़ या हनी कुछ भी ऐड कर सकते हैं इसमें मिठास के लिए। शुगर वाले इसमें ना ऐड करें तो ही अच्छा है। और फिर लास्ट में इसमें मखाने ऐड कर दें और इसको हल्का गर्म ही सर्व करें। ज़रूर पिएं, बहुत सारा फ़ायदा होता है इससे। तो चलिए देख लेते हैं। ब्लॉग की तैयारी हमारी शूट करने के लिए पूरी हो चुकी है। सब चीज़ें हम रेडी कर रहे हैं। ये लकड़ियाँ हमने टिन में करके रख दी हैं और अब इसे जलाएंगे। सब आने शुरू हो गए हैं, बच्चे बहुत एक्साइटेड हैं। बच्चे पहले से तैयार हैं ब्लॉग के लिए। कागज लेके आऊं? तो गाइस प्रिपरेशन पूरी हो चुकी है और अब ये जल रही है आग। तो कच्चा निकाल लेते हैं, कहाँ है? और ऊपर है लकड़ी के टुकड़े। और ये भाई शादान भाई, फरहान भाई, हाय। हाउ आर यू? आई एम फाइन। ये हम हैं, ये हमारा ग्रुप है और ये हमारी पार्टी हो रही है। मूंगफली लेके आजू, पहले मूंगफली खाएंगे। ठंड में आग जलाकर बैठने का मज़ा ही कुछ और है। बहुत मज़ा आ रहा था, ठंड भी नहीं लग रही थी सबको। और कोशिश कर रहे थे कि बस कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते रहें, एक्साइटमेंट बरकरार रहे। तो मैंने तो पहले कहा कि मैं मूंगफली लेके आती हूँ, मूंगफली खाएंगे सब और साथ साथ एक गेम खेलेंगे। गेम हमने खेला पासिंग द बॉल और उसमें सभी ने बहुत मज़ा किया, एंजॉय किया। तो चलिए देखते हैं, उसको भी मैं दिखाऊंगी आपको। और गाने बैकग्राउंड में चल रहे थे, स्पीकर ऑन हो चुका था, खूब मस्ती कर रहे थे सब। शूटिंग हो रही है काफी खतरनाक। आग जब हल्की हो जाती तो बार बार फिर कोई ना कोई से लकड़ियों को हिला के और कैसे कैसे करके उसको, अब देखो ये मूंगफली के छिलके डाल रहे हैं ताकि आग थोड़ी सी जले, आग पकड़े, क्योंकि ठंड हो रही थी बहुत, तो बहुत मुश्किल हो रहा था। मास्टर भी सबके साथ बहुत एंजॉय कर रही थी। उमैमा चलो पहले उमैमा पोइट्री सुनाइए। पोइट्री। हॉट क्रॉस बन, हॉट क्रॉस बन, हॉट क्रॉस बन। वेरी गुड। ये सिर्फ हमारा मैमा आउट हो गई, मैमा आउट हो गई। आहिस्ते आहिस्ते आहिस्ते। नीला बाजी आज तो समा बन रहा, डांस ही कर दो। शेर सुबह होती है, शाम होती है, तमाम वाह वाह।
हल्के हल्के। अरे यार ये रात कोई नहीं कोई नहीं। पूरे जब मेरी कवारियों का दिल मचले। मचले बस हो गया होगा। क्लैप करो भाई। चलो अच्छा चलो डिस्क्वालीफाई। कोई सुना अपनी पसंद का। कितने चलिए ये हमारा विनर है जो आधे राउंड में गायब था। चलो ये भी रंग चल फाइनली खूब सारी मस्ती के बाद सबको बहुत भूख लगी थी, तो फिर हमने ये सारी प्रिपरेशन करके रखी थी और अब सर्व किया है गरम गरम। सबने खूब मज़े से खाया, बहुत मज़ा आया सबको। अपने इतने बिजी शेड्यूल में से सबने टाइम निकाला और साथ में बैठे, फ़न मस्ती ये सारी चीज़ें कभी कभी करने को मिलती है, तो सभी को बहुत मज़ा आया। सब कह रहे थे कि अब दूसरा व्लॉग बनाएगी तो हम फिर ज़रूर आएंगे। ऐसे ही छोटे किसी बहाने से सब मिल लेते हैं, आपस में सब बैठते हैं, मस्ती भी करते हैं, एंजॉय भी करते हैं और खुशी भी होती है सबको, क्योंकि मैंने पहले भी कहा था खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं। तो बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे और बस सब ने एंजॉय किया। इस तरीके से हमारी ये पार्टी एंड हुई। तो आप ज़रूर बताइएगा व्लॉग कैसा लग रहा है और कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में, और कोई आपको टिप्स या ट्रिक्स शेयर करनी हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं। कैसी लगी आपको मेरी छोटी सी मेहनत, ज़रूर फीडबैक दीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। कोशिश तो करना मेरा काम है। अब आप प्लीज़ उसे सपोर्ट कीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज सब्सक्राइब करें।